हाय दोस्तों, कैसे हो आप। आइए आज मैं बताऊंगा ये बोर्ड की वायरिंग किस तरह से की जाती है। ये हम बना रहे फ्रिज के वास्ते बोर्ड। अब बोर्ड बनाए तो इसकी वायरिंग कुछ बना करके आती नहीं, इसकी वायरिंग हमको ही करना पड़ता है। देखिए, अब इसके लिए आपको ये 4 नट खोलना पड़ेंगे यहाँ के। ये भी बहुत काम की चीज़ है, आपको आप घर में कर सकते हैं, कोई ये नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं, कुछ नहीं। इस तरह से डब्बा खोल दिया, इस तरह से देखिए है। अब यहाँ पे आपको देखना है, ये देखो ये 4 नट इसके डाल दिए आप इसमें। अब देखिए है, वायरिंग कुछ भी की भी नहीं रहती, तो हमको क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले ये जो इसके इंडिकेटर के वायर है दो, इसको थोड़ा थोड़ा छिल देना पड़ेगा। इस तरह से ये हो गया हमारा छिलना। अब क्या करेंगे, हम एक वायर डालेंगे इसके अंदर, इसके अंदर इंडिकेटर के 2 वायर रहते हैं, वो एक डालेंगे इसमें। ये डाल के इसको हम इसको कर देंगे प्यार। और दूसरा जो ये वायर है, इसको डालेंगे हम इसके अंदर। ये मैं आपको बहुत सूफी तरीके से बता दे रहा, जिससे कि आपके दिमाग में बैठ जाएगा, कोई ये नहीं है। बस करना कुछ नहीं, आपको यही है, ये जो बता रहा मैं, ये बटन के थ्रू चालू होगा, बटन के थ्रू बंद होगा। इंडिकेटर के 2 वायर दोनों साइड में डाल दिए सॉकेट के अंदर, इसके अंदर दोनों साइड। अब देंगे हम एक वायर, ये एक वायर दिया हमने। अब इसको हम यहाँ से काटेंगे। काटने के बाद एक वायर डालेंगे हम इसके अंदर, जो इंडिकेटर के वायर को जोड़े थे हमने। देखिए, इसके अंदर ये देखिए, ये इसके अंदर एक वायर डालेंगे और दूसरा वायर इसको पकड़ के इसमें डालेंगे। देखिए, इस तरह से ये हो गई हमारी वायरिंग। अब हम क्या करेंगे, एक वायर जो है वो डालेंगे हम फेस के वास्ते। ये डाल दिया हमने फेस के वास्ते।
अब ये ब्लैक वाला वायर डालेंगे हम न्यूट्रल के वास्ते, जो प्लस माइनस का रहता है। न्यूट्रल का वो दो आया, काले वाला न्यूट्रल और ब्लू वाला नीले वाला हो गया फेस। अब ये हो गया। अब एक हम ये छोटा टुकड़ा डालेंगे, ये पीला जो वायर दिख रहा है आपको, ये डालेंगे हम अर्थिंग के वास्ते, क्योंकि फ्रिज के जब भी वायरिंग किए या कुछ किए तो 3 वायर होना चाहिए, जिससे कि कैसा है फ्रिज में करंट नहीं आता। इस तरह से डालेंगे। ये हो गए हमारे 3 वायर, देखिए इस तरह की वायरिंग। हम इसको यहाँ पे ये है तो इसको हम ये जो दिख रहा है ये वाला निशान, इसको हम थोड़ा सा टेस्टर की मदद से इसको ये दबाएंगे। देखिए है खुल गया, इसको निकाल के डाल देंगे। अब इसमें से हमारा जाएगा, ये हो गया फेस यानी प्लस, ये हो गया माइनस यानी न्यूट्रल, और ये हो गया हमारा अर्थिंग। देखिए इस तरह से हम करेंगे, फिर इसको कर देंगे हम बंद। वैसा भी आपको चालू करके दिखा भी देता हूँ मैं। ऐसे छोटे मोटे काम आप खुद ही कर सकते हैं, मैकेनिकल को बुलाने का काम नहीं है। या ऐसा बोर्ड लगाने का भी रहा तो आप ऐसा बना के भी रख सकते हैं। और दूसरा बात यह है कि आप जो घर का मेन रहता है, उसको बंद करने के बाद घर की पूरी लाइन बंद हो जाती है। अब इसके बाद मैं जब फ्रिज का बोर्ड फिट करूँगा तो फिर बताऊँगा किस तरह फ्रिज के लिए भी बोर्ड फिट किया जाता है, किस तरह फ्रिज चालू हो जाता है, किस तरह करंट नहीं आता है। देखिए इस तरह से बनाए। चलो अब मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए ये ऊपर है राइट, इसको हम करेंगे, एक इसमें डालेंगे वायर, एक इसमें डालेंगे, यहाँ से बटन करेंगे हम चारों। ये देखिए इंडिकेटर जल गया है, ये हो गया बंद। इस तरह से हम कर सकते हैं। आगे क्या है आप खुद समझदार है। शेयर कीजिए, बेल बटन को दबाइए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें आगे बढ़ने का मौका दीजिए।